अरे यार सब और जब तू खिड़की के ऊपर होल्ड करके रह रहा है बस वो कुछ नहीं होगा, वो कुछ नहीं है। हाँ ये बोलना है वो मेरी गलती हो गई। हाँ खुद करो तो कुछ भी नहीं हो। थोड़ा सा लेट कर है तुम्हारे अंदर दर्द हो जाता है। हाँ ये तो मैं भी देख रहा हूँ कितनी देर से खड़ा है तू। सर तक तो दिखता नहीं है ऐसे मारता है तो ये। अब ये नहीं हो रहा कैंप है ना। और मैं हल्का सा लेट जाऊंगा ऊपर से कितना आग लग जाएगी बंदे के अंदर। सही है, सही है। देखा आग तो लग जाती है, आग तो लग जाती है बंदों में। हाँ वो तो सबको पता है चल। चलेगा कुछ जब कैंपिंग खुद ने शुरू कर दिया तो। हाँ हाँ कार 98 स्नाइपर